जब भी कोई एनिमे स्टोरीज या एनिमे वीडियोस बनाता हूँ, मेरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है मेरा साउंड इफेक्ट, जो कि मुझे कभी भी परफेक्ट टाइम के अंदर एक्यूरेट साउंड इफेक्ट नहीं मिलता है। एंड आई नो कि तुम्हें सेम प्रॉब्लम फेस करना होता है। तो आज मैं तुम्हें बताने वाला हूँ कि तुम कैसे खुद के साउंड इफेक्ट बना सकते हो खुद के एनिमे के लिए। तो वीडियो को पूरा देखना। मैं हूँ बेकार और आप देख रहे हो एनिमैक बेकरी। अब साउंड इफेक्ट बनाने के लिए तुम्हें चाहिए एक वीडियो एडिटर ऐप, एक खाली रूम एंड कुछ इंस्ट्रूमेंट्स। वैसे मैं साउंड इफेक्ट को बनाने के लिए काइनमास्टर यूज कर रहा हूँ, लेकिन तुम खुद के कोई भी वीडियो एडिटर ऐप यूज कर सकते हो। और हाँ, उसमें ऑडियो एडिटिंग ऑप्शंस भी होना चाहिए। पहले ब्लैंक इमेज को इंपोर्ट करो, देन उसका साइज को एक्सटेंड करो एंड नाउ तुम्हारे साउंड इफेक्ट के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड करो। जैसे मुझे एनिमे के लिए एक्सप्लोजन साउंड इफेक्ट चाहिए, दैट्स व्हाई मैं यहाँ पर क्लैप करके उसको रिकॉर्ड करने वाला हूँ। अब हाँ, अभी जो मैंने रिकॉर्डिंग किया है उसका बैकग्राउंड नॉइज मैं रिमूव नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि वो एक एग्जाम्पल के लिए मैं दिखा रहा हूँ। लेकिन तुम जो है अपने साउंड इफेक्ट का बैकग्राउंड नॉइज को रिमूव कर देना। अब उस क्लैप रिकॉर्डिंग के अनयूजुअल पार्ट्स को कट कर देता हूँ एंड एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। देन यहाँ पर उसको हम लोग कर लेते हैं फिर से इंपोर्ट अपने काइनमास्टर में, क्योंकि असली काम तो यहीं से स्टार्ट होने वाला है। अब यहाँ पर मैं वीडियो का स्पीड स्लो कर देता हूँ, ताकि यहाँ पर ऑडियो का स्पीड भी स्लो हो जाए एंड वो थोड़ा सा हार्ड लगे। नाउ वॉइस सेंसर की हेल्प से मैंने रिकॉर्डिंग को रोल में ट्रांसफर कर दिया, जो कि हर्ष लग रहा है और भी सुनने में। एंड यहाँ पर मैंने रिवर्ब को यूज करके यहाँ पर स्टूडियो कर दिया, जो कि सुनने में और भी ज्यादा रियलिस्टिक फील हो। अब यहाँ पर मैं स्पीड को और भी स्लो कर देता हूँ, ताकि ये और भी हार्ड लगे। अब मैं यहाँ पर रिकॉर्डिंग के अंदर बैकग्राउंड साउंड एंड मेन बैकग्राउंड साउंड के बीच में स्प्लिट करके बैकग्राउंड साउंड को नॉर्मल कर दूंगा, ताकि टाइम वेस्ट ना हो। अब मैं यहाँ पर सिर्फ मेन पोर्शन की ऑटो वॉल्यूम को ऑन कर देता हूँ। आई नो तुम्हें आवाज में यहाँ पर थोड़ा सा चेंजेस लग रहा है, थोड़ा सा हार्ड लग रहा है। इसका ओनली रीजन है मैंने यहाँ पर बास बूस्ट को यूज किया। अब बास बूस्टर को यूज करने के लिए तुम्हें यहाँ पर EQ ऑप्शन पे जाना है, जहाँ पर इजीली तुम्हें मिल जाएगा बास बूस्टर ऑप्शन। अब बास बूस्टर तुम्हारे वॉइस एंड साउंड को क्रंची एंड थोड़ा सा ग्लीची इफेक्ट दे देता है, जो कि सुनने में काफी एपिक एंड अमेजिंग लगता है। अब मैंने फिर से एक और बार इंपोर्ट एक्सपोर्ट करके उसको बास बूस्टर फिर से इफेक्ट दिया एंड अगेन एक न्यू रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दिया। इस बार एक कटोरी एंड एक चम्मच को बैंग किया एज एन इंस्ट्रूमेंट एंड तुम्हें इसको भी सेम एडिट करके एक्सपोर्ट करना है एंड देन दोनों साउंड को एक साथ सेटअप कर देना है। एंड फाइनली एक कैजुअल एनिमेशन के साथ इस साउंड को सुनते। अब ये एनिमेशन एंड साउंड इफेक्ट तुम्हारे लिए बना था, तुम्हें समझाने के लिए कि ये कैसे किया जाता है। आई होप तुमने कुछ न्यू सीखा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।